नमस्कार बच्चों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे और ईश्वर की कृपा से खुश होंगे। बच्चों, आज मैं आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग 1 के भीतर प्रथम अध्याय का वाचन करने जा रही हूँ। प्रथम अध्याय यानी कि वह चिड़िया जो एक कविता है। इस कविता को वाचन करने से पूर्व मैं आपसे कहना चाहूंगी कि कवि की इस रचना को कम से कम 2 या 3 बार आपको कंठस्थ कर लेना है, यानी कि याद कर लेना है, और जिससे कि हमें इसे समझने में और इसका भावार्थ को लिखने में आसानी हो जाएगी। तो चलिए कविता करते हैं। वह चिड़िया जो। बच्चों, वह चिड़िया जो कवि केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। कवि केदारनाथ जो कि चिड़िया के बारे में बता रहे हैं और इस चिड़िया के माध्यम से वह अपने भीतर छुपे हुए मानवीय गुणों को समझा रहे हैं। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे झुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह संतोषी चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्बीली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। इस तरह से कविता बहुत ही मीठे और प्यारे शब्दों में छोटी सी चिड़िया के बारे में बताई गई है। बच्चों, इन पंक्तियों में जो कवि ने कहा है वह चिड़िया के बारे में कहा है, और वह चिड़िया जो है कवि स्वयं को मान रहे हैं। वह चिड़िया, इसका पहले हम भावार्थ करते हैं। इन पंक्तियों में कवि कहना क्या चाह रहे हैं, देखिए। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे झुंडी के दाने। अब सबसे पहले तो हम देखते हैं झुंडी है क्या। तो बच्चों, जब अनाज फसलों में, जब खेतों में अनाज लगा होता है तो अभी वो पक्का नहीं होता, फसल पकी नहीं होती, तो उसमें अभी दूध ही समाया होता है। वह बहुत ही कच्चे दाने होते हैं, उसको दबाने से उसमें से दूध निकलता है। तो ऐसी अनाज को झुंडी के दाने का है, इसे बाजरा भी कह सकते हैं। रुचि यानी कि चाव से, और रस यानी मिठास। इसके साथ ही हम देखते हैं कि यहाँ लिखा है संतोषी। संतोषी मीन्स बहुत ही संतुष्ट या संतोष रखने वाली। और अन्न, वही अनाज, इसका पर्यायवाची अनाज है। तो इस पद्यांश में हम देखते हैं कि कवि कहता है कि वह चिड़िया जो अपनी छोटी सी चोंच से दूध से भरे हुए अन्न के दानों को बड़ी ही चाव से मीठा रस उसका खा लेती है और उसको खा के संतुष्ट हो जाती है, ऐसी छोटी और संतोषी चिड़िया जो है उसका रंग नीला है, उसके पंख नीले हैं, वह मैं हूँ, और मुझे अन्न से बहुत प्यार है। यानी कि आपको समझ आ गया कि इन पद्यांश में क्या कवि कहना चाह रहे हैं कि ये चिड़िया जो है उसकी विशेषता है क्या। उसकी विशेषता के बारे में खास बताया गया है कि वह छोटी सी चिड़िया है जो थोड़े से ही अनाज के दानों को खाकर बड़े ही चाव से खाती है और बहुत ही संतुष्ट हो जाती है, और यह नीले पंखों वाली है जिसे अन्न से बहुत प्यार है, और ये चिड़िया मैं हूँ। इन दूसरी पंक्तियों में कवि कह रहा है कि वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया।
नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। तो चलिए पहले इनके कठिन शब्दों को देखिए कि कंठ यानी कि मुक्त कंठ यानी कि खुले दिल से, खुले गले से। और बूढ़े वन बाबा, यहाँ वन को जो घना जंगल है, जो बहुत पुराना जंगल है, उसे वो बूढ़े वन बाबा कहा गया है। और रस उंडेलना यानी कि रस को बिखेर देना। अब रस, यहाँ रस से बिखेरने से हमें क्या समझ आ रहा है कि चिड़िया की मधुर आवाज जो कि सब वातावरण में मधुरता घोल देती है। और छोटी मुंह बोली चिड़िया, ऐसी चिड़िया जो बहुत छोटी है और जो कि स्वयं से ही प्यार करती है, ऐसी मुंह बोली जो नीले पंख वाली है। और इसमें विजन जो है, विजन यानी एकांत, और इसमें चिड़िया को बताया कि उसे एकांत से प्यार है। तो देखें इसके पंक्तियों में भावार्थ क्या है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर, कवि कहता है कि ऐसी चिड़िया जो मुक्त कंठ से बेहिचक बूढ़े वन बाबा की खातिर अपने मधुर आवाज को पूरे वातावरण में घोल देती है, उस मधुर आवाज से गाती है। ऐसी छोटी और प्यारी चिड़िया जो है नीले पंखों वाली, वो मैं हूं और मुझे एकांत से बहुत प्यार है। अंतिम पंक्तियों में कवि कहता है, वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर। अब यहाँ जो कठिन शब्द है कि चढ़ी नदी यानी कि पानी से लबालब भरी हुई नदी, जिसमें बहुत पानी है, यानी कि उफनती नदी। और नदी के बीचों बीच जाना यानी उसके बीचों बीच जाने को दिल कहा गया है, उसका दिल टटोलना कहा गया। जल का मोती यानी कि जल जो है, पानी की जो बूंद है, यदि एक बूंद देखी जाए तो वह मोती के समान दिखती है। और वह गर्बीली के लिए कह रहे हैं कि ऐसी साहस से, जो अपने पे गर्व करती है, साहसी चिड़िया है और उसे नदी से बहुत प्यार है। चले इसका सरलीकरण करते हैं, यानी कि भावार्थ करते हैं। वह चिड़िया जो अपनी छोटी सी चोंच को लेकर उफनती नदी के बीचों बीच जाकर मानो उसका दिल टटोल रही हो और उसके अंदर से जल रूपी मोती जो है ले आती है। और ऐसे कार्य को करने में उसे बिल्कुल भी हिचक नहीं होती, डरती नहीं है, इसीलिए वह गर्व करती है स्वयं पर और वह साहसी है। ऐसी नीले पंखों वाली जो चिड़िया है, कवि कहता है वो मैं हूं और मुझे नदी से बहुत प्यार है। देखा आपने इन पंक्तियों में, जो कि बहुत ही सरल रूप में दी गई हैं, इसका भावार्थ करना भी बहुत ही सरल है। आप इन कठिन शब्दों के अर्थ देखिए, पहले ध्यान से उसको समझिए और फिर इसका सरलीकरण करिए। और यदि आपको कोई मुश्किल लगती है तो एक बार फिर से पूछिएगा, हम फिर से इसे करेंगे और इसको लिख कर भी देखते हैं। ठीक है।